बोले तो खराब हो गया, एक तरफ से काम ही नहीं कर रहा। यहाँ तो गंदी होनी है बहुत। दो चीज तो चले गए। तो पीछे वाला भी चैन टाइट कर दो यार। दोस्तों वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। बाइक में प्रॉब्लम आ गई है, लमसम एक हफ्ते हो गई और आप लोगों को आप सीधा बाइक में मिलते हैं मोटो ब्लॉगिंग में और आज रिपेयर कराते हैं। और आपको वैसे थंबनेल में देख के पता चल ही गया होगा मैं किस चीज़ का काम कराने जा रहा हूँ और आपको सीधा बाइक में मिलते हैं। अपनी बाइक की कंडीशन ऐसी है, बस एक छोटा सा काम रह गया था मेरा ना, ये स्पीडोमीटर वाला जो वायर ये है गया है, बोले तो खराब हो गया, एक तरफ से काम ही नहीं कर रहा। और आप सोच रहे होंगे ये मिरर ऐसा क्यों कर रखा है, मिरर इसलिए कर रखा है कुछ और फनी सीन है। तो चलते हैं, अभी ध्यान से देखना इसमें ना ये जो काम नहीं करता, ठीक है, काम ही नहीं कर रहा, स्पीड हल्की से भी ऊपर नीचे हो नहीं रही, तो इसी को डला के आते हैं। छोटा सा ब्लॉग है, ज़्यादा नहीं है दोस्तों, मतलब नॉलेजेबल होगी, इससे बेनिफिट भी है, घाटा भी है, ना लगाओ तो भी और लगाओ हुए तो बढ़िया है, नहीं लगाओ हुए तो अपना ही नुकसान है। तारीख मेरे साइड से 30 तारीख है, नवरात्र का भी टाइम है और सभी लोगों को नवरात्र, छठ, भाई दूज, दीपावली की भाई हार्दिक शुभकामनाएं। वैसे ये ब्लॉग आते आते काफ़ी लेट हो जाएंगी, यही है कम से कम 1.5 महीने बाद मिलेगा, 1.5-2 महीने के बाद ही मिल पाएगा ये ब्लॉग। ये थोड़ा सा दोस्तों कॉलोनी वाला एरिया ना, तो इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होता है। आपको हमारा भाई बस छोटा सा ब्लॉग है, बस सामने दुकान आई गया। और अब इसे क्या हाल है? अरे यार धुलाई का क्या चार्ज ले रहे हो? 50 रहने यार। हाँ? यहाँ तो गंदी होनी है बहुत। हाँ तो मैं इसलिए नहीं धुला, मेरे यार परेशान हो गया मैं, एक हफ्ता हो गया ये साला स्पीडोमीटर वाला तार जो है ना खराब हो गया था। ये खराब क्यों हो जाता है, क्या है, पानी वानी चल जाता है क्या इसमें? इसी कंपनी का फ्रिक्शन फ्री देख सकते हो दोस्तों, ये स्पीड केबल है, ठीक है, इसी की दिक्कत हो गई थी, यही लगा रहे हैं। इधर घुमाओ तो घूमता होगा ना, तार तो सही है। तार सही तो काम क्यों नहीं कर रहा फिर ये? गरारी पड़ गई है। अच्छा, इसका कितना लगेगा बनाने के लिए? 70 रुपए की गरारी भी है। बना दे फिर यार। दोस्तों गरारी चली गई इसकी गरारी कट गई, झटका लगा, झटका, मैं सोचा केबल खराब होगा। और दोस्तों नॉइज आ रहे हो ना, नॉइज को अवॉइड करना। चैनल किस नाम से बनाए हो यूट्यूब पे? मत्थे पे लिखा हुआ इसी नाम से है, मत्थे पे लिखा हुआ इसी नाम से है। ये हाँ इसका ना वो रेगमाल मार दो भाई, ब्रेक से होंगे ना, ब्रेक लगते हैं। अच्छा ये चला गया, ये देख सकते हो दोस्तों, ये खत्म हो गया। दो चीज तो चले गए। इतना क्यों खर्चा करा रही है? ये कौन सी कंपनी का, ये सेट ही आता है क्या ये? अनिल दोस्तों देख सकते हो आप, ये बासु कंपनी का है स्पीडोमीटर ब्रोम, 70 रुपये का पड़ा है, देख सकते हो। 3 की 4 दफ़ा हो गया मैंने स्पीडो केवल कई बार चेंज करा लिया ना। ये ख़त्म कैसे हो जाता है यार? अच्छा, आज तारीख हो गया 30 तारीख है ना, ये महीना कब का? अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, सितंबर, 30 का महीना। इसको ना पिछला वाला चैन भी टाइट कर दो यार, ये साला इस स्पार्क पर लगा ना, पट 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 करके ना जो है ना आवाज़ कर रहा था। सूखने के बाद तो बढ़िया काम कर रहा यार, इसको कोई रोकने का वो नहीं है क्या तरीका? अच्छा ग्रीस लगने से पानी नहीं लगता? पानी पे ग्रीस लगा के, ग्रीस रंगली में लो, पानी डालो, रुकेगा ही नहीं, पानी चला जाएगा नीचे। अच्छा अच्छा ऑयली चीज़ है ना। अच्छा हाँ चल यार बढ़िया यार, मुझे भी सिखा दे, घर में ऐसी रैगमाल मारा करूँगा जब ब्रेक नहीं लगा कहीं गाड़ी को लगे। ये जाने से पहले थोड़ा सा काम कराऊंगा, कल परसों फिर गोरखपुर जा रहा हूँ ना, तो इसलिए घर में खड़ी रहेगी, छोटा भाई यूज़ करेगा, लोडिंग लेके सामान चलते, ब्रेक लगता नहीं है, तो इसलिए सोच रहे हैं करवा लो। हाँ ब्रेक्स को भी घटाना तो नहीं पड़ेगा ना, चेंज तो नहीं करना पड़ेगा ना? ये मैं हरिद्वार गया था ना, उसी समय डलवाया था, हरिद्वार के बाद फिर उधर भी लेके चला गया नेपाल,
यार मैंने ना इसका ना जो सोकर का वो जो नहीं पूरा उठा रखा था ना, मैंने एक जो है ना डाउन करा था, पहला दूसरे पे रखा हुआ है। एक बार सोकर को ना चला के देखी हुआ पीछे वाला, क्योंकि पहले मैंने एकदम ऊपर की तरफ रखा हुआ था। अभी जो है थोड़ा एक सेल्फ की 2 सेल्फ नीचे कर रखा है मैंने। तो गया वो दक्षिण भी आराम से। डिश वाला कैसा रहता है? डिश वाला बरसात में सही काम करता है? डिश वाला डिश वो बेकार है, वो बेकार रहता है, ऐसा क्यों? उसके पंप खराब हो जाते हैं जल्दी, पंप? अच्छा, मतलब ये वाला मतलब कामयाब? चलने लगता है। अच्छा, ये कामयाब है इसके अंदर। हाँ, काम कर रहा है। इसका अलाइनमेंट कराने में कितना लगता होगा? रिम का जो अलाइनमेंट कराते हैं ना, उसका कितना लगता होगा फिर भी? 350 300 400। मैं आज ध्यान से मैं साफ कर रहा था ना गाड़ी, तो मैं सोचा हल्का सा, जैसे ये है ना, ये बहका हुआ है, तो वो क्या वो ठोक ठोक के ठीक करते हैं कि मतलब वो कुछ मार देते हैं उसमें? मशीन में लगा के पहले चेक करेंगे कहाँ से बबलिंग मार रही है। अच्छा, फिर वहाँ हल्का फुल्का गर्म करेंगे, गर्म करने के बाद उसको फिर हथौड़ी से सेट करेंगे। यहाँ पे कहाँ पे होगा? मीठापुर। मीठापुर में किस तरफ? जयपुर वाला रोड जा रहा है, हाँ, टंकी रोड की उधर वाला जो लवकुश वाला? लवकुश वाले रोड पे। अच्छा अच्छा, यहाँ मीठापुर से होके जैसे मुड़ते हैं ना हाँ, जाने के लिए, हाँ, लवकुश वाले रोड पे। अच्छा, तो लवकुश वाला तो ये पहले पड़ जाता है, हाँ, दूसरा जो है उसके बाद अच्छा, वाला जयपुर के लिए जाता है। तो पीछे वाला भी चैन टाइट कर दो यार, नट इसके जाम हो गए, कौन से? ये वाले नट। ये कितने के आते हैं ये? आ जाएगा 60-70 रुपये का। 60-70 रुपये का आ जाता है? मैं भी लूँगा यार एक। इसमें ये है कि चोंच निकला होता है ना, तो इजीली हो जाता है यार। अब बोतल में यार पलटो ठीक नहीं रहता, हाथ में लग जाते हो यार। ये लोडिंग की वजह से ही होता है मेरे से ऐसे चैन लूज। यहाँ का है ही नहीं, वो डाल दे, पैसा काट ले। बोलते हैं यार इंजन ऑयल, जो जला वाला इंजन ऑयल है ना, वो चैन खा जाता है सही में? नहीं, ना ना, एक बार चला के देख लो यार, इसका सॉकर देख लो अच्छे वाला। इसका मैंने वो डाउन तो कर दिया था, पहले काफी हार्ड था ना, मैंने वो सबसे नीचे वाला दूसरा तीसरा कर रखा अभी। पहले से कुछ रहा तो नहीं है? हाँ पहले से तो ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? पहले से तो पैसे ये भाई, ये बच्चा पार्टी जा रही है हमसे ये हार्ड तो नहीं हो रहा, ये ब्रेक हार्ड तो नहीं हो रहा? इतना टाइट लग रहा है दबी नहीं रहा। अच्छा अच्छा अच्छा, तो कितना फर्क आ गया। पहले ये पूरा दब जाता था, चिपक जाता था, ब्रेक ही नहीं लगता था। रेग मार लगा तो ये असर आया यार। हो सके अब थोड़ा बहुत जो है ना इसमें तिगड़मबाजी करूँगा, कुछ ना कुछ इसमें गाड़ी में चेंज कराना है तो, और हो सके तो आपको डिस्काउंट बॉक्स में अपने अभिषेक का नंबर डाल दूंगा। पूरा हार्ड हो रखा है, थोड़ा हल्का लूज कर दे, कहीं बढ़िया से दबा दे तो कहीं उखड़ के आ गया तो दिक्कत हो जाएगी। हाँ इतना ठीक है, ठीक है ठीक है अभिषेक, थैंक यू। ये कि पहले से देख रहे हो, पहले एकदम नीचे लेटी रहती थी, अभी ये है अब उठ रही है, 10 स्पीड दिखा रहा है। और आगे बड़ा फूफा चल रहा है, बोले तो ट्रक वाला चल रहा है। आगे मलबा का जो है ट्रक चल रहा है, दो गाड़ी आ रही है, आगे से एक चला रही है, इधर से बोलेरो जा रही है। तो इसमें ना बेनिफिट ये रहता है दोस्तों, स्पीड मीटर का आप लोगों को अपनी स्पीड लिमिट पता रहता है। रही बात ओवर स्पीड में भी अगर हम लोग चलाते हैं ना, तो दिक्कत ये होता है कि जैसे RPM हो गया, इसमें काफ़ी दिक्कत होता है। चैन भी लूज हो गई थी लेकिन पहले से काफ़ी ठीक है। ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं, आपको मिलते हैं फिर अगले नए ब्लॉग में।